सो हे गाइस, वेलकम टू न्यू वीडियो। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप लोगों का पीछे का जो ब्रेक होता है, अगर आप लोगों का ड्रम ड्रम ब्रेक है, तो आप लोगों के ब्रेक में जब आप लोग अपने ब्रेक को जो है दबाते हो, तो जब आप थोड़े स्पीड में होता है, थोड़ी सी हल्की सी स्पीड मेंटेन करते हो, जब ब्रेक दबाते हो तो अजीब सी आवाज़ आती है। लगता है कोई चीज़ किसी चीज़ में घिस रही है। तो आप लोगों को उसका सोल्यूशन कैसे मिलेगा, और अगर सोल्यूशन नहीं मिल रहा है तो आप लोगों को कितना कैसे रिकवर करवाना है उसको। अगर दुकानदार आप लोगों को बताता है कि इतना खर्चा है ये वो, तो आप लोगों को उस चीज़ में नहीं फँसना है। मैं जो आप लोगों को बताऊँगा, आप लोगों को वो चीज़ करवानी है, और आप लोग देखोगे आप लोगों का ब्रेक जो है सही हो गया है। तो चलो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूँ, ये जो देख रहे हो ये तो मेरा ड्रम ब्रेक है पीछे का। कभी-कभी डिस्क ब्रेक से भी आती है, कभी-कभी क्या बहुत बार ऐसा होता है कि आने लगती है। तो बेसिकली होता क्या है, पहले मैं आप लोगों को इसके पीछे का एक साइंस समझा दूँ। होता क्या है, हमारा जो ब्रेक होते हैं वो रबर के होते हैं, उसके जो पैड होते हैं वो रबर के होते हैं, ब्रेक शू होते हैं बेसिकली। तो वो रबर के होते हैं, जो जब वो लगते हैं तो वो जो है उसको रोक देता है, जो डिस्क होती है उसको रोक देता है अगर डिस्क ब्रेक होते हैं। और इसके अंदर प्लेट होती है जो उसको रोक देता है, जिससे टायर हमारा रुक जाते हैं। तो ये तो हो गया एक हमारी बात जो होती है जिससे हमारा ब्रेक लगता है। तो जब हमारा वो जो रबर का पोर्शन होता है ना, वो जब घिस जाता है, उसके अंदर थोड़ा-सा मेटल का एरिया होता है, जो वो मेटल के एरिया में फिक्स रहता है। तो जब मेटल का एरिया उसमें टकराने लगता है मेटल के जो प्लेट होती है उससे, तो जो होती है हमारी नॉइज़ जो होती है बहुत तेज़ी से आती है। आपको लगता है कुछ घिस रहा है, कोई ब्रेक में खराबी आ गई है या व्हील में खराबी आ गई है। लेकिन वो एक छोटी-सी प्रॉब्लम है, बस आप लोगों को ब्रेक शू या ब्रेक पैड चेंज करवाना है। ये थी नॉर्मल सी बात। अब जो दूसरा चीज़ होती है जिसकी वज़ह से हमारे ब्रेक में आवाज़ आनी शुरू हो जाती है, वो क्या होती है? वो उसमें हम लोग को घबराने की ज़रूरत नहीं है। कभी-कभी ब्रेक की आवाज़ ऐसे भी आती है जब उसमें नमी हो जाती है। बारिश के मौसम में सबसे ज़्यादा ब्रेक से आवाज़ आती है, क्योंकि वहाँ पे पानी चला जाता है, उसमें नमी हो जाती है। तो जब घिसता है तो वो पानी की आवाज़ बहुत तेज़ी से हम लोग जब स्पीड में रहते हैं तो आती है। तो ये सेकंड जो चीज़ थी, ये अगर आप लोग के में है, तो आप लोग को चेक कैसे करना है इसको। आप लोग अपने हाथ से टायर घुमाओ, डबल स्टैंड लगा के, डबल स्टैंड लगाओगे, उसके बाद जब टायर घुमा के ब्रेक दबाओगे, अगर आप लोगों का तब आवाज़ नहीं आ रही है, तो समझ जाओ आप लोगों का पानी की वज़ह से है, जो नमी हो गई उसकी वज़ह से, और कुछ दिन में सही हो जाएगा। लेकिन अगर आप लोगों को तब भी ब्रेक से आवाज़ आ रही है, तो मतलब आप लोगों का जो है रबर जो है वो खराब हो गया, आप लोगों को नया लगवाना पड़ेगा। अब 100, 200, 300 इतना ही खर्चा है, उससे ज़्यादा खर्चा तो है नहीं ये। तो बस आप लोग, बस मुझे ये छोटी-सी नॉलेज देनी थी ताकि आप लोगों का पैसा जो है बर्बाद ना हो, आप लोगों को कोई शॉप जो है वो लूट ना ले। तो बस इतनी ही नॉर्मल सी परेशानी होती है, ये बहुत जल्दी सॉल्व हो जाती है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।